Hello guys, this is Dr. Shikha, the founder of Ecan Healthcare. आज मैं आपको कुछ प्रिकॉशंस बताऊंगी कि हम कफ, कोल्ड और फ्लू को कैसे प्रिवेंट कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं हमारी डाइट से। अगर हम रोज़ ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स हमारी डाइट में इंक्लूड करेंगे डेली बेसिस पे, तो वो हमारी इम्यूनिटी को बहुत स्ट्रॉन्ग कर देता है। तो आपको रोज़ ग्रीन वेजिटेबल्स खाना चाहिए। दूसरा, एक्सरसाइज हमारे लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है, जो कि हमारी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करेगा और हमें कफ, कोल्ड और फ्लू और किसी भी वायरल इन्फेक्शन से बचाएगा। सो एक्सरसाइज इज़ मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग, डाइट इज़ इम्पॉर्टेंट थिंग। देन वी कम टू आवर स्लीप। स्लीप सबसे इम्पॉर्टेंट है। गुड स्लीप इज़ वेरी इम्पॉर्टेंट टू कट आउट योर स्ट्रेस। हमारा जितना स्ट्रेस लेवल कम होता है, हम साइकोलॉजिकली जितने स्ट्रॉन्ग, इमोशनली जितने स्ट्रॉन्ग होते हैं, उतने ही हमारी इम्यूनिटी भी स्ट्रॉन्ग होती है। सो वी हैव टू स्लीप प्रॉपरली, वी हैव टू मेडिटेट। हमें मेडिटेशन और प्राणायाम रोज़ करना चाहिए। इससे भी हमारी इम्यूनिटी बहुत स्ट्रॉन्ग होती है और हमारे स्ट्रेस लेवल कम होता है। Then we come to our water intake. You have to drink full good amount of water every day, and green tea is must. This has lot of antioxidants, so green tea you should take every day. आपको रोज़ लेना है green tea. Then you have to take vitamin D. Vitamin D is also very important for us. If you are deficient, then you have to take the supplement. और अगर आपका सप्लीमेंट की ज़रूरत नहीं है आपकी बॉडी में, तो आपको रेगुलरली थोड़ा सा धूप में ज़रूर बैठना है। ओके, एक्सपोज योर स्किन टू सनलाइट। तो ये विटामिन डी प्रोड्यूस करेगा हमारी बॉडी में और इससे हमारा कैल्शियम भी एब्जॉर्ब होगा प्रॉपरली। सो दिस इज़ ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट थिंग। ओके, so this is what I have to tell you all, guys. So these are precautions. I hope you'll follow this and you'll rock it. Thank you. Bye.